बुलंदियों पर खड़ा पहाड़ पप्पू हमेशा से पूरे जंगल की खुशी की वजह था। उसकी चोटी पर सुबह के वक्त चमकती बर्फ तारा बनती थी और हर दिन की पहली ठंडी हवा उसी के दिल से निकलकर पूरे जंगल में मोहब्बत बिखेरती थी। जब भी हवा दरख्तों के दरमियान सुरसुर करती गुजरती, परिंदे खुशी से गाते और फूल खुशबू से भर जाते। लेकिन एक सुबह सब कुछ बदल गया। जंगल पर एक अजीब सी खामोशी छा गई। दरख्तों को पत्तियां जामिद थीं, फूलों की खुशबू सो गई थी और परिंदे हैरानी से एक दूसरे की तरफ देख रहे थे। हवा गायब थी। पहाड़ पप्पू के चेहरे पर मुस्कुराहट की जगह गहरी उदासी आ गई। वो सरगोशी करने की कोशिश करता, लेकिन उसकी आवाज कमजोर थी। हवा कहाँ चली गई? क्या मैंने उसे नाराज कर दिया? उसने टूटे दिल से सोचा। जंगल के नीचे एक छोटी सी घास फूस की झोंपड़ी में नन्हा फुर्तीला खरगोश पिक्कू रहता था। पप्पू उसका सबसे पसंदीदा दोस्त था। पिक्कू हमेशा उसकी ठंडी हवा के साथ खेलता, उड़ते पत्तों के पीछे दौड़ता और खुशबू से भरे रास्तों पर छलांगे लगाता। लेकिन आज वो खामोशी उसे खटक रही थी। ये मामूल की बात नहीं, हवा कभी यूं गायब नहीं होती, पिक्कू ने खुद से कहा। उसी वक्त उसकी दोस्त निहायत समझदार बकरी मिम्मी आई। मिम्मी हर बात में गहराई तक सोचती थी। पिक्कू, मैंने जंगल के किनारे से अजीब सी बदबू, धुआं और शोर सुना है। शायद हवा को कोई रोक रहा है। हमें पप्पू की मदद करनी होगी। पिक्कू के छोटे कान खड़े हो गए। चलो, हवा को ढूंढते हैं। दोनों निकल पड़े। लंबे दरख्तों के जंगल, खुश्क पत्तों से भरे रास्ते और खामोश झीलें उबूर करते हुए वो जंगल के किनारे पहुंचे। वहां उन्होंने देखा कि बड़ी मशीनें चल रही थीं। भारी धुआं आसमान को काला कर रहा था और एक ऊंची फौलादी दीवार हवा के रास्ते पर खड़ी थी। ये दीवार हवा को पहाड़ तक पहुंचने नहीं दे रही, मिम्मी ने महसूस किया। पिक्कू ने गहरा सांस लिया। हमें रास्ता खोलना होगा। पप्पू हमें याद कर रहा होगा। दोनों ने मिलकर काम शुरू किया। पिक्कू अपनी फुर्तीली छलांगों से दीवार के कमजोर हिस्से ढूंढता, जबकि मिम्मी अपनी मजबूत सींगों से धक्के देकर दीवार में दरारें पैदा करती। हर जोर लगाने के बाद वो उम्मीद से एक दूसरे की तरफ देखते। आखिरकार जब सूरज ढलने को था, दीवार एक गरज के साथ टूटी और हवा ने लंबे अरसे बाद पहली बार आजादाना सांस लिया। ठंडी हवा जोर से जंगल की तरफ लपकी। दरख्त झूम उठे, फूल जाग गए और पहाड़ पप्पू ने खुशी से लंबी सी सांस भरी। उसकी चोटी फिर से चमकने लगी। हवा पिक्कू और मिम्मी के गिर्द नरमी से घूमने लगी, जैसे उनका शुक्रिया अदा कर रही हो। पिक्कू ने हंसते हुए हवा को गले लगाया। हम कभी तुम्हें गायब नहीं होने देंगे। पप्पू ने मोहब्बत से जंगल पर नजर डाली और उसकी मुस्कुराहट पहले से भी रोशन हो गई। और इस दिन से जंगल के तमाम जानवर जान गए कि फितरत की हर छोटी आवाज, हवा, पानी, पहाड़ हमारी तवज्जो और देखभाल चाहती है। छोटी सी कोशिश एक पूरी दुनिया की खुशी वापस ला सकती है।